महीनों तक काफ़ी लंबी बातों तक जो है बर्ड की मार्केट जो है वो चलती है। हर तरह के यहाँ बर्ड होते हैं, छोटे भी हैं, हर टाइप के बर्ड हैं यहाँ पे। कॉकटेल भी हैं यहाँ पे, कॉकटेल कबूतर भी हैं, पिजन भी हैं, पिजन। जिंदगी क्यूट तरह तरह के बर्ड हैं। सारे लोग अपने बर्ड लेकर आते हैं। रैबिट भी है। रैबिट है, रैबिट। प्यारे प्यारे चूल्हे भी हैं यहाँ पे। बहुत प्यारा बोल रहे हैं। हाँ तो मैं कहा बहुत प्यारा यार, प्यारा बोला ये भी अलहमदुलिल्लाह बहुत प्यारा मारी है। ये काकटू है। हाँ भाई नहीं बताइए। चिकन भी लेकर आते हैं यहाँ पे। पाला भी है। अच्छा यार आवाज़ नहीं आ रही, मैं मार्केट में खड़ा हूँ, आवाज़ नहीं आ रही। ये बोलेगा बड़ा वाला बोलेगा मोबाइल का हमारे पास आवाज़ ही करने का लगाऊँ। इतनी वैरायटी है यहाँ पे कि अगर आप इनके नाम पूछेंगे तो नाम तो याद नहीं रहेगा, इतनी वैरायटी है। इतने में नाम नहीं पूछ रहा। बेबी है कुत्ते का यार, तोते का बेबी है। तो बाहर निकाला है, उड़ता नहीं है, ये उड़ता नहीं है। हाँ बाबा ये उड़ता नहीं है, नहीं पर काटे में। अरे भाई तो बहुत प्यारे अपने हिला हुए हैं। अपने हाथ से खिलाते हो? अपने हाथ से खिलाएगा तभी पला हुआ है ना आप शुरू में ही अपने हाथ से खिलाएगा उसको। यार है यार माशाल्लाह। कौन सी नस्ल है ये इंडियन किलर। तो बहुत समझदार होता है क्या, दिमाग इसका बहुत तेज़ होता है, तो बहुत समझदार बहुत तेज़ है।
यार कितने पाले हुए थे, लेकिन उन्हें भी पाला हुआ है हाथ पिन के, आराम से बैठा हुआ है। मिट्टू बोलता है बच्चों के नाम यहाँ बहुत प्यारी प्यारी नस्ल के तोते हैं, बहुत प्यारी नस्ल के। द पिजन, द पैरट्स आर वेरी ग्रेट नेचर, ग्रेट ग्रेट जनरेशन। बहुत कीमती हैं। ऑल ऑफ दीज पैरट्स आर वेरी एक्सपेंसिव बिकॉज ऑफ दे आर ऑफ मारे के नहीं है। ये फाख्ता हैं शायद, ये फाख्ता है ना, फाख्ता। बस यहाँ अगर आप आ जाएं तो आप देखते रहें, इस तरह के यहाँ पे परिंदे हैं। Karachi is one of the biggest bird market. You will find very expensive birds here. ये babies हैं, these are the kids of parrots. ये देखें, उन्होंने इतना ज़बरदस्त पाला हुआ है, हाथ पर आराम से बढ़ा हुआ है। ये केजेस भी इतने प्यारे से सजाए, इतने प्यारे प्यारे केजेस होंगे। हाथ पे पाला हुआ है, देखो ये हाथ पे लेके बैठे हैं, इतना ज़्यादा पाला हुआ है हाथ पे। ये 12,000 रुपये यार, देखो पहले आप। Oh my God! These are the chickens. These are Latinos. These are cocktails. These are bajri. सब आप चलते जाएं, चलते जाएं, चलते जाएं। हाँ, मार्केट एंड नहीं होगी। Oh my God! ये कौन से बर्ड, ये कौन से बर्ड है? ये तीतर है काला। अरे यार ये बच्चे कितने क्यूट हैं, बच्चे दिखाओ कितने क्यूट बच्चे हैं यार इनके, माशाल्लाह बहुत क्यूट बच्चे हैं। तीतर था ये, तीतर इसके बच्चे। ये भी चिकन है, लोग यहाँ मुर्गियाँ भी लेकर आए, चिकन भी लेकर आए यहाँ पे। ये देखिए चिकन है, चिकन है 6 किलो वाला ना, 6 किलो तोता लेकर आए, कबूतर है। बात सुनो। लॉटिनो यहाँ पे इनके तोतों के लिए जो ये बर्चियाँ हैं ये भी मिल रही हैं यहाँ पे। रैबिट्स हैं यहाँ देखें, रैबिट्स। हाँ यहाँ तो बच्चों को लेकर आते हैं, बच्चों को लेकर आए तो मज़े आ जाएंगे बच्चों के। देखिए हाथ पे पाला हुआ है। हाँ भाई ज़बरदस्त भाई, ज़बरदस्त भाई। ये देखिए सफाई उसको कर रहे हैं माशाल्लाह से, साफ़ सुथरा रखा है माशाल्लाह। बहुत मेहनत से लोग पालते हैं। देखिए कितनी सफाई, पिंजरा भी देखिए कितना साफ़ है। हाँ, कौन सा वाला? बहुत वैरायटी यहाँ पे, आप घूमे हैं तो बस देखते ही जाएँ, ऐसी वैरायटी यहाँ पे। कबूतर यहाँ लोग बकरे भी लेकर आए, देखो बकरा भी लेकर आए, बकरा। यहाँ भुट्टा मिल रहा है क्योंकि तोता भुट्टा खाता है, तो तोते के लिए यहाँ पे भुट्टा भी है, कॉर्न भी है, कॉर्न, पैरेट ईट कॉर्न। ये कौन सा बर्ड है, ये कौन सा है? फाख्ता है, फाख्ता है, फाख्ता। ये प्लांट भी है, पौधे वाली भी है यहाँ पे, परिंदे के साथ पौधे वाले भी हैं। दोस्त आगे देख लो, दोस्त आगे देख लो, दोस्त।
ये पूरी गाड़ी पे रख के लाए माशाल्लाह, बहुत सारे बर्ड बेचने के लिए। बर्ड भी हैं, चिकन के बच्चे भी हैं, किड डॉग चिकन भी हैं, चूजे चूजे, कबूतर भी है। और ये कौन से तोते हैं, कबूतर हैं, और तोता, इतने प्यारे प्यारे पौधे भी हैं यहाँ पे। ओह माय गॉड, पौधों के साथ परिंदों या यहाँ पौधे भी अवेलेबल हैं। आजकल सीज़न बाहर का आने वाला है, स्प्रिंग सीज़न आने वाले, इतनी सारी बाहर के पौधे भी यहाँ पे। मुर्गियों को कैसे टांगा हुआ है अल्लाह, मुर्गियों मुर्गियाँ अल्लाह, चिकन, जिंदा चिकन है, जिंदा, कभी समझे मरी हुई हैं, जिंदा है ये सब, ये जिंदा चिकन है, जिंदा चिकन कैसे लटका हुआ है। तो ये एंड ना हो, ऐसा लगता है एंड ही नहीं है मार्केट में, आगे तक बस मार्केट ही मार्केट है। डक्स के बेबी हैं, डक्स के बेबी हैं, डक्स के बेबी, ये भी डक्स के बेबी हैं। तो ये मार्केट है कराची की, ये बहुत बड़ी बर्ड्स की मार्केट है, आपने देखी बहुत दूर तक है, ये ज़बरदस्त मार्केट है। तो आएगा इस बार के दिन संडे को लगती है, संडे मार्केट है, संडे को यहाँ पे छुट्टी होती है। वी हैव हॉलीडे ऑन वीकेंड ऑन संडे, वीकेंड हॉलीडे ऑन संडे। तो यहाँ पे फिर संडे को बर्ड्स की मार्केट लगती है, संडे को और भी मार्केट लगती हैं, आपको वो भी कवर करके दिखाएंगे। जैसे बाइक की मार्केट है, गाड़ियों की मार्केट है, कभी अगर मौका लगा तो आपको बाइक की और गाड़ियों की मार्केट भी दिखाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल तो आज यहीं तक कवर करते हैं, फिर आपको फ्यूचर में और मार्केट दिखाएंगे कराची की। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़। Guys, please follow my video and you will find the subscribe button. Please click it to subscribe my channel. Please also click this bell icon to get notifications of all my new videos. Please also click this thumb impression if you like any of my video. Will you do it? I know you will do it. You are my friend. I know you will do it. लोगों, ये जो सब्सक्राइब का बटन है, आप जो वीडियो को स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे ये सब्सक्राइब का बटन नजर आएगा, इसको क्लिक करें ताकि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकें। और ये जो घंटी है, इसको क्लिक करेंगे तो मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलेगी। और अगर आपको कोई मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप ये जो अंगूठे का निशान है, इस पर क्लिक करें ताकि आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकें। आप करेंगे ना, मुझे पता है आप करेंगे, आप मेरे दोस्त हैं, मुझे पता आप ज़रूर करेंगे। प्लीज़, मुझे ज़रूरत है, आई नीड इट, प्लीज़ प्लीज़ डू इट। थैंक यू।